बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। दोस्तों आज है 29 नवंबर सन 2021 और दिन है पीर का सोमवार का। दोस्तों आप देख सकते हैं कि आज ओमान के मुख्तलिफ़ हिस्सों में जो बारिश हो रही है, मुख्तलिफ़ इलाकों में जो मुसन्दम गवर्नरेट, इसके बाद में शनास के इलाके, सुहार के इलाके में और इसके अलावा कुछ दूसरे इलाकों में भी जो एक लो प्रेशर बादलों का सिलसिला है, बारिश का सिलसिला है, तो वो ओमान के महकमे मौसमियात के मुताबिक आज से स्टार्ट होने के बारे में कहा गया था। तो वो आज से स्टार्ट हो चुका है और ये रहेगा 1 दिसंबर सन 2021 और दिन बुध तक। तो आपके इलाके में मौसम कैसा है, इसके हवाले से आप कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी बहुत ज़्यादा एहतियात कीजिए, वादियों में पानी हो सकता है। अगर आपके पास वादी में पानी मौजूद है, ख़तरे की हद तक ख़तरे की लाइन पर मौजूद है, तो वादी क्रॉस करने की कोशिश ना कीजिए। और जो बारिश का पानी अगर वादियों में खड़ा हो तो वहाँ नहाने की कोशिश भी ना कीजिए, ताकि आप सेफ़ रह सकें। क्योंकि वादी के अंदर जो जो खड्डे वगैरह होते हैं, उसमें पानी भर जाता है तो पता नहीं उसकी गहराई कितनी होती है और उसमें क्या है क्या नहीं। तो इन सब चीज़ों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। इसके अलावा आपका कोई भी कीमती सामान बाहर हो तो उसे उठा के सेव कर लें, अगर आपके इलाके में अभी तक मौसम जो है वो क्लियर है तो। बाकी मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे दूसरी अपडेट के साथ। अगर आपने अब तक हमारा ये चैनल टेक विद उर्दू व्लॉग सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।